ये कौवा खेत से ढेर सारे कॉर्न चुराकर थैले में भरता है और जल्दी जल्दी उन्हें खाने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर खेत का मालिक आ जाता है जो बंदूक लेकर गुस्से में चोर की तलाश कर रहा था। फिर वो खाए हुए कॉर्न को देखकर गुस्से में आ जाता है और कौवे के घर पर कई गोलियां चलाकर खुशी से नाचने लगता है। लेकिन तभी वो कौवा बिल्कुल सही सलामत पेड़ से बाहर निकलता है और उस आदमी का पीछा करने लगता है। फिर आदमी थैले में बीज भरकर बोने के लिए जाने लगता है, लेकिन तभी कौवा थैले में छेद करके पीछे से सारे बीज खाने लगता है। फिर जब आदमी बीज बोने जाता है तो खाली थैला देखकर वो कौवे को मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाता है। लेकिन तभी कौवा भागकर एक पेड़ में घुस जाता है और तभी वो आदमी उस पेड़ को ही काटने लगता है। फिर पेड़ उस आदमी की गाड़ी पर गिरने वाला होता है, लेकिन वो भागकर अपनी गाड़ी को दूसरी जगह लगा देता है। लेकिन फिर भी पेड़ आकर उसकी गाड़ी पर गिर जाता है। फिर आदमी एक कॉर्न में बम लगाकर जमीन पर रख देता है, लेकिन तभी कौवा उस कॉर्न को उसी की जेब में डाल देता है और खुद दूसरा कॉर्न खाने लगता है। ये देखकर आदमी बम को ब्लास्ट कर देता है, जिससे उसका पूरा घर ही उड़ जाता है। फिर आदमी एक तोप में कॉर्न बांधकर छिप जाता है। तभी वहाँ पर कौवा आकर उसमें झांकने लगता है और रस्सी खींचकर तोप हिलाने लगता है। ये देखकर आदमी खुश होकर भागता हुआ वहाँ चला जाता है, लेकिन तभी तोप चल जाती है, जिससे वो आदमी उड़ता हुआ बहुत दूर चला जाता है। ये सभी मधुमक्खियां मिलकर फूलों के बीच वाले हिस्से को काटती हैं और उसे ट्रॉली में भरकर ले जाने लगती हैं। फिर बाकी मधुमक्खियां फूलों से रस निकालती हैं और उसे अपने घर ले जाती हैं, जहां हजारों मधुमक्खियां मिलकर शहद बनाने में लगी हुई थीं। यहाँ सभी मधुमक्खियां पूरी मेहनत के साथ अपना अपना काम कर रही थीं, लेकिन बाहर कुछ मधुमक्खियां काम करते करते खेलना शुरू कर देती हैं और एक दूसरे को परेशान करने लगती हैं। फिर तभी उनकी आवाज सुनकर ये सोया हुआ स्पाइडर जाग जाता है और उन्हें चुपके से देखने लगता है। फिर स्पाइडर चुपके से एक मधुमक्खी को फूल में भरकर वहाँ से भागने लगता है, लेकिन तभी एक मधुमक्खी उसे देख लेती है और आकर उसके शरीर में डंक मारकर कई सारे छेद देती है। लेकिन स्पाइडर को कुछ नहीं होता और वो भागता हुआ जाकर अपने घर में घुस जाता है। फिर वो मधुमक्खी दोबारा उसके घर में घुसकर लड़ाई करने लगती है, लेकिन स्पाइडर उसे मारकर घर से बाहर फेंक देता है। फिर मधुमक्खी परेशान होकर बाकी मधुमक्खियों को फोन करती है, जिससे मधुमक्खियों की पूरी फौज एक साथ स्पाइडर से बदला लेने निकल पड़ती है। फिर स्पाइडर घर से बाहर निकलता है, लेकिन तभी वहाँ मधुमक्खियों की पूरी फौज आ जाती है और एक साथ स्पाइडर पर हमला कर देती है। फिर सभी मधुमक्खियां एक साथ मिलकर अपने डंक घुसा देती हैं, जिससे स्पाइडर उछल जाता है और डर कर तेजी से वहाँ से भाग जाता है। फिर वह मधुमक्खी घर से बाहर आ जाती है और सबसे गले मिलने लगती है। कुत्ते के हड्डियों में पैंथर का नटबोल्ट गिर जाता है। मेरे दिल में बहुत दर्द है। क्या दिन आ गया है आजकल। पैंथर भी कुत्तों से डरने लग गए। वह चुंबक में रस्सी डालकर छोड़ता है, मगर नट बोल्ट की जगह कुत्ता ऊपर आ जाता है और पैंथर की डंडियां काट देता है। इस बार पैंथर बलून फुलाकर उड़ते हुए जाता है। रुक, तेरे को बताते तेरी माँ की। लेकिन कुत्ता उसके बलून फोड़ देता है और साले को मार मार के भरता बना देता है। वह पानी से अपना दिमाग ठंडा करता है। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। फिर एक रस्सी लगाकर उसके ऊपर से जाता है, मगर ये हरामी कुत्ता उसका पूंछ काट लेता है। ये भगवान क्या जुल्म है। और फिर उसकी गोटियां तोड़कर चार कर देता है। मेरे साथ अन्याय हुआ है। इन सब के बावजूद पैंथर हार नहीं मानता और कुत्ते को लकड़ी लाने बोलता है और नट बोल्ट लेने जाते ही कुत्ता वापस आ जाता है। फिर वह तोप लेकर आता है और उसमें लकड़ी डालकर चलता है, लेकिन इस बार भी कुत्ता 1 सेकंड में वापस आ जाता है और पैंथर को रंगे हाथ पकड़ लेता है। ये बतख यहाँ आता है और मुर्गियों को दाना डालने लगता है। फिर वो जाकर भेड़ को चारा डालता है और वहाँ से भाग जाता है। फिर बतख दूध निकालने के लिए बाल्टी लेकर गाय को बुलाने लगता है, लेकिन वो गाय तो पेड़ पर चढ़कर मजे से पत्तियां खा रही थी। फिर बतख की आवाज सुनकर गाय चिल्लाती है और आराम से नीचे उतरकर आ जाती है। फिर बतख आराम से गाय का दूध निकालने लगता है और गाय अपना चारा खाने लगती है, लेकिन तभी एक मक्खी आकर गाय की नाक पर बैठ जाती है। फिर तभी गाय बतख को पूंछ मारकर गिरा देती है, जिससे उसे दिन में ही तारे दिखने लगते हैं। फिर बतख दोबारा से दूध निकालने लगता है, लेकिन तभी वो मक्खी आकर बतख की नाक पर बैठ जाती है, जिससे बतख खुद को ही जोरदार छांटा मार देता है। फिर मक्खी दूर जाकर बतख पर हंसने लगती है, लेकिन तभी बतख उस मक्खी पर दूध से हमला कर देता है। लेकिन मक्खी उससे बचते हुए जाकर एक केतली में घुस जाती है, लेकिन बतख पूरी कैलकुलेशन करके दूध मारता है, जिससे मक्खी पूरी तरह दूध में भीग जाती है। फिर बतख उस पर जोर जोर से हंसने लगता है, लेकिन तभी मक्खी अपने पंख साफ करती है और गाय को जीभ दिखाकर वहां से भागने लगती है। तभी गाय उसे मारने के लिए अपनी पूंछ घुमाने लगती है, जिससे गाय की पूंछ बतख की गर्दन पर फंस जाती है। फिर तभी मक्खी गाय के बाल हटाकर उसके पैर पर जोर से काट लेती है, जिससे गाय जोर से चिल्लाती है और बतख को उठाकर जोर से फेंक देती है। फिर ये देखकर मक्खी मजे से हंसने लगती है। तभी उन्हें हुस्न की परी दिखाई देती है, जिसके प्यार में दोनों डूब पड़ते हैं। लेकिन परी तो इनमें कुछ और ही देख रही है। आज तो मजा आने वाला है। छोटा वाला अपनी तिजोरी निकालता है, लेकिन अंदर फूके हुए प्यार का कार्यक्रम चल रहा है। बड़ा वाला अपनी चड्डी की पॉकेट चेक करता है, लेकिन साले दोनों कंगाल पड़े थे। हुस्न ए दिल रूबा देखती है कि इन फटीचरों को बेच के 150 रुपया भी नहीं मिल पाएगा, जिससे बेचारे दोनों गरीबों का एक एक ही दिल था, वह भी टूट गया। तभी बड़े वाले को आइडिया आता है। वह मुर्गे के पंख बेचकर अमीर बनने का सपना सजाने लगता है और कटाना ले आता है, लेकिन साला मुर्गा आयरन मैन बन जाता है। वह आयरन मैन के सूट को तोड़ता है, जिसमें उसे बॉक्स मिलता है। बॉक्स में से उसे उसका सामान मिल जाता है। वह उसे सिर पर पहन लेता है यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। और पीछे से मुर्गा आग सुलगा देता है। हैप्पी बर्थडे टू यू।